dear students, how are you all? Hope you all are fine and enjoying your day. Hope you have enjoyed your yoga, music, dance classes also. So let's begin our today's LS class, and without wasting any of the time, so I request you all to please join your hands and close your eyes and repeat after me. Thank you God for everything. Thank you God for protecting us and keep blessing on us. Thank you. Dear students, today we are going to start our lesson number 2, types of teams and team building. We are going to start our half yearly syllabus, lesson number 2. But before starting the syllabus or our class, I am having one important information for you all. As I have already told you in your GK video class also, that on next Friday we are going to have a PT1 test, PT1 activity, and in that activity you are having 15 MCQs related to your PT1 syllabus, right? All the abbreviations, current affairs, whatever you have done in your notebook till now, that will come, okay? So students, again and again I am telling you, if you have any doubt regarding any of the syllabus or MCQ, you can contact me for the same. Okay. So let's start our lesson number 2, that is types of teams and team building. See student, as the name comes, team and team building means we have to work together. Team का मतलब भी क्या होता है कि हमें एक साथ काम करना है. Team का मतलब एकजुट होकर हम कुछ भी काम करते हैं. Team building. Team का मतलब तो यही होता है ना, when more than 2 or 3 people are involved in any activity or performing any task. So ये हमारा team और team building होता है. ठीक है, जैसे यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, each of your finger is important and has some special utility. हर एक फिंगर आपकी इम्पोर्टेंट है और सबकी कुछ ना स्पेशल यूटिलिटी है. ये अलग बात है कि हमारी 5 फिंगर्स हैं वो सेम नहीं है. एवरी वन इज कोई छोटी, मतलब सारी साइज में डिफरेंट है, सबका काम अलग अलग है. ये हमारी सेम नहीं है, पर 5 उंगलियां ही हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, राइट? सो ऐसे ही कहते हैं. हाउएवर इंडिविजुअली ईच फिंगर हैज नो स्ट्रेंथ. अगर हम सिंगल उंगली की बात करते हैं तो कोई स्ट्रेंथ नहीं है. जब हम किसी को ये फिंगर दिखाते हैं तो कोई से कोई भी इजिली बेंड कर देगा, चोट पहुंचा देगा, कुछ भी कर देगा. बट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल यूनिटी, हमसे कहते हैं ना पंच मार दूंगा. पंच क्यों? पंच जो लगता है वो तेज क्यों लगता है? बिकॉज ऑल फिंगर्स आर टुगेदर. या हम एक को स्लैप भी करते हैं तो ऑल फिंगर्स आर टुगेदर. बट अगर हम एक उंगली से किसी को मारेंगे तो नहीं लगेगा ना, ना एक उंगली से किसी को पंच कर सकते हैं. तो दैट्स व्हाई टीम इज वेरी मच नेसेसरी. व्हेन यू ऑल हैव 5 फिंगर्स बंच टुगेदर इनटू अ फिस्ट, यू गेट मोर पावर, राइट? फिस्ट मीन्स मुक्का, जैसे हमेशा बोलते हैं मुक्का मारूंगा. तो एक साथ एकजुट होकर, मुट्ठी जिसे बोलते हैं, यू गेट मोर पावर, राइट? Now what is team building? अब team building है क्या? Team building is getting everybody together. Team building का मतलब सबको एक साथ लेकर आना. How do you do that? अब आप ये करोगे कैसे? You should make the atmosphere around you so enjoyable that you are able to inspire your team. आपके आसपास का atmosphere है उसे आप इतना enjoyable बनाओ ताकि आपके आसपास की team जो है वो आपसे inspire हो जाए. Unless you have teamwork, you cannot succeed. Unless you have teamwork, you cannot succeed. जब तक आपके पास teamwork नहीं रहेगा, आप succeed नहीं कर सकते. You might have people who are individually brilliant. हो सकता है कि आप individually brilliant हो, बहुत अच्छे हो, बहुत intelligent हो. But if all of them do not come together as a team, लेकिन जब सबके सब एक साथ नहीं आएंगे, you are not going to सक्सीड, तब तक आप नहीं जीतोगे. सी स्टूडेंट्स, क्या होता है, क्रिकेट हो गया, फुटबॉल हो गया, हॉकी हो गया, वॉट एवर द गेम यू प्ले, जो टीम में खेले जाते हैं, आप इंडिविजुअली बहुत अच्छे हो, लेकिन अगर आप सब लोग एक साथ यूनिटी में नहीं खेलोगे तो आपके लिए कोई भी बेनिफिट नहीं होगा, आपकी टीम हार जाएगी, है ना? आप देखो, मैं आपको एक चीज बताती हूँ, आप लोगों ने बहुत सुना होगा, एनईपी आ गई, एनईपी आ गई. एनईपी है क्या? दैट इज न्यू एजुकेशन पॉलिसी, जो आप लोगों के लिए आई है. और जब आप 10th में आओगे तो ये तो एप्लीकेबल भी हो जाएगी, बिकॉज दैट पॉलिसी इज गोइंग टू बी एप्लीकेबल
बाय 2022 और 2023 डिपेंड्स अपॉन द कोरोना की वो कब तक प्रॉपरली वैनिश हो जाएगा। ठीक है, तो करना क्या है, मतलब उसमें है क्या, उसमें एक चीज बता देती हूँ कि जो आपको मार्क्स मिलेंगे ना, अब वो सिर्फ टीचर नहीं देगी, आप खुद को भी मार्क्स दोगे, आपके फ्रेंड्स भी आपको मार्क्स देंगे, मतलब बहुत सारे लोग आपको मार्क्स देंगे, मतलब 3-4 पैटर्न्स आ गए। तो जो आपके फ्रेंड्स आपको मार्क्स देंगे वो कब देंगे भाई, अगर आपको आपके फ्रेंड से मार्क्स चाहिए अच्छे, तो आप इट्स वेरी ऑब्वियस कि आप उनसे अच्छे से बोलोगे, और उन्हें चाहिए आपसे अच्छे मार्क्स, तो आप भी उनसे अच्छे से बोलो, मतलब वो भी आपसे अच्छे से बोलेंगे। तो टीम बिल्डिंग, बीइंग इन अ टीम इज वेरी मच इम्पोर्टेंट। ओके, इन अ क्रिकेट टीम बॉलर्स विल हैव टू बोल वेल एंड गेट विकेट्स। क्रिकेट टीम में क्या होता है, बॉलर्स जो होते हैं उन्हें अच्छे से बोल करना होता है और विकेट्स लेने होते हैं। बैट्समैन हैव टू गेट रन्स एंड द फील्डर्स हैव टू सेव रन्स एंड टेक कैचेस। बैट्समैन क्या करता है कि उन्हें भागना होता है, फील्डर्स को देखना होता है कि भाई वो कोई भी जो हमारी अपोजिट टीम है वो रन ज्यादा ना ले ले, और जितने हो सके कैचेस लेने होते हैं हमें। ठीक है, सपोज इन अ साइड ओनली द बैट्समैन गेट रन्स एंड द बॉलर्स आर अनेबल टू बॉल वेल और वाइस वर्सा। हो क्या रहा है कि बैट्समैन तो बहुत अच्छा रनर है, वो बहुत अच्छे रन ले सकता है, लेकिन बॉलर्स अच्छे, जो उसका बॉलर है वो अच्छे से बॉल नहीं करता, या फिर आप कुछ भी कि बॉलर तो बहुत अच्छा है लेकिन बैट्समैन रन ही नहीं ले रहा, तो इट्स डिफिकल्ट फॉर द टीम टू विन। तो ये बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा टीम के लिए जीतना। फॉर ऑल दीज थिंग्स टू हैपन हारमोनियसली, यानी कि एक साथ और आराम से, यू हैव टू क्रिएट टीम एफर्ट विच इज नोन एज टीम बिल्डिंग। तो हमें क्या करना चाहिए, टीम एफर्ट्स बनाने चाहिए, उसी को हम क्या बोलते हैं, टीम बिल्डिंग। टीम वर्क इज एवरीबॉडी कमिंग टूगेदर एंड डूइंग द बिट टू मेक श्योर दैट द टीम विंस। टीम वर्क मीन्स क्या होता है, टीम वर्क होता है एवरीबॉडी कमिंग टूगेदर, सारे के सारे एक साथ आए, डूइंग द बिट टू मेक, और सबके सब लोग काम करें टू मेक श्योर वॉट, की हमारी टीम जीत जाए। इट कुड इवन रिलेट टू अ फैमिली, आप फैमिली के साथ भी, आप फैमिली में होता है कि अभी तो सब मम्मी पापा और बच्चे, न्यूक्लियर फैमिली होने लगी है, पहले तो जॉइंट फैमिली होती थी, तो वहां पे भी ये चीज एप्लीकेबल होती है। अनलेस देयर इज अ टीम वर्क विद इन द फैमिली, ही द फादर द सन द मदर द वाइफ एंड द डॉटर अ फैमिली कैन नॉट बी हैप्पी। जब तक टीम वर्क उन सब में नहीं होगा फैमिली हैप्पी नहीं होगी। अब देखो, अब जैसे कोरोना वायरस आया, लॉकडाउन पीरियड भी आया, मेड भी नहीं आए, तो क्या करा, पापा ने मम्मी की हेल्प करी, मम्मी ने किचन में सारा काम करा, बच्चों ने भी हेल्प करी, मतलब सफाई करने में या खाना बनाने में, कैसे भी करके सबने अगर टीम के साथ काम करा तो एवरीवन इज हैप्पी। और अगर सिर्फ मदर ने अकेले काम करा तो मदर कभी कभार चिड़चिड़ी भी हो जाती थी, इरिटेट भी हो जाती थी कि मैं पूरे दिन काम करती रहती हूँ, मेरी कोई हेल्प नहीं करता है ना, तो वही चीज होती है। सो वी नीड टीम वर्क इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ, हमें टीम वर्क अपनी लाइफ के हर एस्पेक्ट में चाहिए होता है। इवन इन स्कूल और क्लास एवरीबडी वर्क्स टूगेदर टूवर्ड्स अ कॉमन गोल। सी एवरीवन, यू आर ऑल आर डूइंग स्टडीज टू स्कोर मार्क्स, एंड व्हाट आई एम डूइंग, व्हाट आई एम टीचिंग टू एवरीवन टू स्कोर गुड मार्क्स, विच इज दैट द स्कूल शुड डू वेल एंड मेक अ बिग नेम फॉर इटसेल्फ। तभी तो हम टीम वर्क करते हैं, तभी तो स्कूल का नाम होता है। टीचर जो होती है वो सबको एक जैसा ही तो पढ़ाती है, ऐसा थोड़ी ना होता है कि फर्स्ट रो को तो अच्छे से पढ़ाएगी, सेकंड रो को अच्छे से नहीं पढ़ाएगी, थर्ड रो को पढ़ाएगी और फोर्थ रो को इग्नोर कर देगी, नहीं ना, ये ऐसा तो नहीं है। टेंथ ए को तो बहुत अच्छे से पढ़ा रही है, टेंथ बी को बहुत बेकार पढ़ा रही है, टेंथ सी को और भी अच्छे से पढ़ा रही है, नो ऐसा कुछ भी नहीं। ठीक है ना, वो सारी क्लासेस को एक साथ पढ़ाती है। ठीक है, सो अगेन द होमवर्क फॉर यू, एक्टिविटी वन, करना क्या है, डिफरेंट मेंबर्स है ना क्रिकेट टीम आर लिस्टेड बिलो। क्रिकेट टीम में जितने भी डिफरेंट मेंबर्स हैं वो आपको सारे यहाँ पे नाम दे रखे हैं। डिस्क्राइब द वर्क डन बाय ईच टीम मेंबर इन द कॉमन बिलो। और ये वर्कर्स जो हैं, जो वर्कर्स कह रहे हैं, सॉरी, जो हमारे टीम मेंबर्स हैं, इनका जो भी काम है आपको यहाँ लिखना है, एंड यू हैव टू सेंड मी बाय टुडे। ओके, गॉट इट, समझ में आया। क्रिकेट टीचेस यू अ लॉट अबाउट टीम वर्क। हम सबसे ज्यादा, मतलब क्रिकेट जो है टीम वर्क, मतलब ये हमें सबसे ज्यादा टीम वर्क सिखाती है। लेट्स लर्न अबाउट द बिल्डिंग एंड टाइप्स ऑफ टीम। लेट्स लर्न अबाउट, अब हम टीम बिल्डिंग और टाइप्स ऑफ टीम के बारे में यहाँ से पढ़ेंगे। गॉट इट। नाउ द टीम बिल्डिंग फंक्शंस। अब टीम बिल्डिंग फंक्शंस क्या है,
यू मे हैव इंडिविजुअली हुआ ब्रिलियंट, जैसे हमने अभी इस वाले पेज पे पढ़ा कि इंडिविजुअली हो सकता है कि आप बहुत ब्रिलियंट हो, आप बहुत इंटेलिजेंट हो, आप बहुत क्रिएटिव हो. यू मे हैव पीपल लाइक तेंदुलकर, सहवाग, जहीर खान ऑन योर टीम. हो सकता है कि आपकी टीम में तेंदुलकर का जैसा भी कोई प्लेयर हो, सहवाग जैसा भी और जहीर खान जैसा भी, बट ऑल दीज गाइज विल हैव टू यूनाइट एंड डू वेल एज अ टीम, अदरवाइज देयर विल बी इंडिविजुअली ब्रिलियंस बट द टीम मे लूज. अब ये इंडिविजुअली का बहुत अच्छा है, लेकिन अगर ये लोग यूनाइट होकर अपनी टीम के लिए नहीं खेलेंगे तो हो सकता है कि हमारी टीम हार जाए. देयर आर सम इम्पॉर्टेंट टीम बिल्डिंग फंक्शन, कुछ फंक्शन है टीम बिल्डिंग के बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, कैसे फॉर्मिंग, स्टॉर्मिंग, नॉर्मिंग एंड परफॉर्मिंग. तो लेट्स लुक एट द ईच स्टेज इन डिटेल. चलिए अब हम इन सबके बारे में डिटेल में करते हैं. फर्स्ट वन इज फॉर्मिंग. इन दिस स्टेज मोस्ट टीम मेंबर्स आर पॉजिटिव एंड पोलाइट. इस स्टेज में क्या होता है, सारे टीम मेंबर्स बहुत पॉजिटिव होते हैं और बहुत पोलाइट, मीन सबसे बहुत पोलाइटली पोलाइटली सॉफ्टली सॉफ्टली सबसे बात करते हैं. सम आर एंग्जियस एज दे हैवंट फुली अंडरस्टूड व्हाट द टीम विल डू. सब ना थोड़े घबराए हुए होते हैं, मतलब उन्हें बहुत एंग्जाइटी से होती है क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि उन्हें समझ में ही नहीं आता कि टीम क्या है या क्या करेगी. अदर आर एक्साइटेड अबाउट द टास्क है, और कुछ होते हैं जो उन्हें टास्क मिलने वाला उसके के लिए वो बहुत एक्साइटेड होते हैं. एज अ लीडर यू प्ले अ डोमिनेंट रोल. अब आप लीडर हो तो आप कैसा रोल प्ले करोगे, डोमिनेंट, बिकॉज टीम मेंबर्स रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर नॉट क्लियर. लीडर जो है वो टीम मेंबर के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्हें बताएगा, क्योंकि उन्हें खुद नहीं पता कि वट वी हैव टू डू और वॉट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज वी आर हैविंग. ओके, दिस स्टेज कैन लास्ट फॉर सम टाइम. ये जो स्टेज आती है हमारी, ये थोड़े टाइम के लिए ही रहती है. एज पीपल स्टार्ट वर्किंग टूगेदर, उन्हें जैसे लगता है कि सब लोगों ने एक साथ काम करना शुरू कर दिया है, एंड मेक एन एफर्ट टू गेट टू नो देयर न्यू कलीग्स. और उनको लगता है कि जब उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है, एफर्ट जानने शुरू कर दिए कि वो अपने कलीग्स को जाने पहचाने, तो ये स्टेज जो है हमारी खत्म हो जाती है. फिर हमारी नेक्स्ट स्टेज आती है, दैट इज नोन एज स्टॉर्मिंग. ठीक है, क्या बोलते हैं हम इसे, स्टॉर्मिंग. व्हाई आई एम राइटिंग द डेट ऑन द पेज सो दैट यू कैन रिमेम्बर कि मैम ने 29 को हमें कौन कौन से पेज जो है वो रीड कराए थे, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में उसके आगे से इसे शुरू कर सकें. ठीक है, तो स्टॉर्मिंग क्या होती है, नेक्स्ट द टीम मूव्स इनटू द स्टॉर्मिंग फेज. उसके बाद क्या होगा, टीम जो है वो स्टॉर्मिंग फेज में चली जाएगी. वेयर पीपल पुश द बाउंड्रीज दैट वर एस्टेब्लिश इन द फॉर्मेशन स्टेज. मतलब वो बाउंड्रीज से थोड़ा सा बाहर आ जाएंगे जो उन्होंने फॉर्मिंग स्टेज में बनाई थी. दिस इज द स्टेज वेयर मेनी टीम्स फेल. यही एक स्टेज होती है जहां पे बहुत सारी टीम फेल हो जाती है. क्यों हो जाती है, स्टॉर्मिंग स्टार्ट्स व्हेन देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टीम मेंबर्स. स्टॉर्मिंग तब आती है जब टीम मेंबर्स के बीच में आपस में कॉन्फ्लिक्ट, मीन्स लड़ाई, गलतफहमी, मिसअंडरस्टैंडिंग होने लगती है. नेचुरल वर्किंग स्टाइल, जो उनका वर्किंग स्टाइल है, अब क्या होता है, यूजुअली देर आर टू बैट्समैन. ठीक है, दो बैट्समैन है और बहुत अच्छा अच्छा खेलते हैं, लेकिन आप कोई अपने तरीके से खेलते हैं, कोई अपने तरीके से खेलता है, तो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट होने लग जाता है कि नहीं तुम मेरे तरीके से खेलो, नहीं तुम मेरे तरीके से खेलो, तो वो चीज पॉसिबल नहीं हो सकती. ठीक है, पीपल में वर्क इन डिफरेंट वेज फॉर ऑल सॉर्ट ऑफ रीजन. पीपल जो है वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके में काम करते हैं बहुत सारे रीजन की वजह से. बट इफ डिफरेंट वर्क स्टाइल कॉज अनफोर्सीन प्रॉब्लम, दे मे बिकम फ्रस्ट्रेटेड. लेकिन अगर उनका अलग अलग काम करना से प्रॉब्लम हो रही है तो वो फ्रस्ट्रेटेड हो जाती है. कैसे, इफ यू रिमेम्बर, आई होप मैं आपको मूवी से इस रिलेट करती हूँ हर चीज, ताकि आपको पता चले कि मूवी से आप बहुत अच्छे से याद कर लेते, आपको याद आ जाता है कि यहाँ क्या था क्या नहीं था, तो इसे मैं मूवीज को रिलेट करती हूँ. ठीक है, यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेंगे चक दे इंडिया मूवी वाला. ठीक है, चक दे इंडिया में क्या होता है, अब आई डोंट रिमेम्बर द नेम ऑफ द एक्ट्रेस हु प्ले दैट रोल. एक बहुत बड़ी सी लड़की होती है, छोटी सी लड़की होती है, वो आई थिंक फॉरवर्ड प्लेयर होते हैं हॉकी में, तो वो जो छोटी और बड़ी होती है वो आपस में एक दूसरे को बॉल नहीं पास करते हैं ना, और उसका फायदा कौन उठा लेती है, जो उनकी सबसे पहले वाली टीम होती है, उन्हें पता होता है कि भाई ये आपस में एक दूसरे को बॉल पास नहीं करते तो हम आसानी से जीत जाएंगे. इंडिविजुअली बहुत अच्छी थी, बहुत सारे गोल्स कर रही थी, अपनी टीम को भी जिताई थी, बट वेन इट कम्स टू द कॉम्बिनेशन कि उनकी वजह से टीम जीत सकती है या हार सकती है,
उन्हें पता था कि वहां पे दे आर लैकिंग, दूसरी टीम ने उसका फायदा उठाया, बट एट द एंड क्या हुआ, मतलब वहां पे क्या हो गया, कॉन्फ्लिक्ट्स आ गए, अनफोर्सिन प्रॉब्लम्स हो गए, दे में बिकम फ्रस्ट्रेटेड। अब फ्रस्ट्रेशन से होने लगी थी क्योंकि उनकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम वहां पे होने लगी थी। बट एट द एंड व्हाट दे डन कि वो छोटी सी लड़की ने, जो छोटी सी एक्ट्रेस थी, उसने बॉल पास कर दी और उन्होंने गोल कर दिया जो बड़ी सी थी एक्ट्रेस, और इंडिया जीत गए, मतलब उनके गोल्स हो गए थे, है ना। स्टॉर्मिंग कैन हैपन इन अदर सिचुएशंस टू, और सिचुएशंस में भी आ सकती है, जैसे टीम मेंबर्स में चैलेंज और अथॉरिटी, पीपल में बी ओवरवेल्म्ड बाय द वर्कलोड, और दे कुड बी अनकंफर्टेबल विद द अप्रोच यू यूज। हो सकता है जो आपने अथॉरिटी को चाहे मेरे बिना ही काम करके दिखाए कोई, मैं मान जाऊंगा उसे, कहते हैं ना कि मैं जा रहा हूँ ये और वो, तो वो जो अथॉरिटी को चैलेंज करते हैं या ओवरवेल्म मतलब इतना सारा वर्कलोड को खुद ले लेते हैं कि उनका कोई मतलब जो हायर अथॉरिटी होती है वो परेशान हो जाती है, और दे कुड बी अनकंफर्टेबल विद द अप्रोच यू यूज। हो सकता है कि आपने जिसे कहते हैं सिफारिश, वो यहाँ पे जो आपने अप्रोच लगाई हो वो ऐसे पर्सन की लगाई हो जो उन्हें पसंद ना हो, ठीक है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, हम नॉर्मिंग जो है वो नेक्स्ट वीक से स्टार्ट करेंगे। टिल देन आप लोगों को आज तक का सारा काम रिवाइज करना है, और उससे भी पहले आपको अपने पीटी मन की एक्टिविटी के लिए अपना रिविजन, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स, टिल देन यू आर रिक्वेस्टेड टू स्टे होम, स्टे सेफ एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। बाय बाय।